कि मेरे पास टाइम नहीं है मेरे पास पैसा नहीं है स्टार्ट करने के लिए मेरे पास टाइम नहीं है इंटरेस्ट नहीं है मुझे सेलिंग क्वालिटी नहीं है ये बिजनेस मुझे सूट नहीं होगा इसमें कितने लोग हैं जिनको प्रेजेंटेशन नहीं देना आता प्रेजेंटेशन नहीं दे नहीं आता और दे ही नहीं सकता वो है कि नहीं कोई बहुत सारे बहुत सारे फिर हाथ क्यों नहीं उठा रहे वाइटर सर खुश रहे इतने लोग प्रेजेंटेशन दे रहे तो जिसको नहीं आता है वो तो। नहीं आता तो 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 आपसे कुछ लोग सीखेंगे तो क्या देखते क्यों नहीं आता सर डर लगता है क्यों डर लगता है सर

देखो यानी हर एक के पास सोल्यूशन है लेकिन उसको उसके ऊपर डिस्कस ही नहीं किया चर्चा ही नहीं की तो आज से हर एक बंदा प्लान देगा हर एक बंदा अपना क्वालिटी बाहर निकालेगा सेलिंग का कुछ कुछ तो मानते ही नहीं सर कुछ भी होने दो मुझे नहीं आएगा ऐसा क्वालिटी रहता है लेकिन मुझे नहीं आएगा ये सेल कर रहा है वो और सीनियर को भी ज्वाइन कर रहे कि मुझे नहीं आएगा आप ही चाहिए, अरे सीनियर का क्लोजिंग कर सकता है तो गेस्ट क्या? देखो कितना क्वालिटी है उसके पास लेकिन वो यूज नहीं करता उस तरह से तो दोस्त ज्यादा नहीं छोटे छोटे इश्यू है और उस पर मैं दो मिनट में सोल्यूशन देना चाहता हूं कि मेरा बच्चों का मोबाइल यूज बढ़ सकता है स्क्रीन टाइम बढ़ेगा उसे बोलने का अरे मोड पे कितना पे कितना टाइम स्क्रीन जाता है पता नहीं चलता बच्चों को एजुकेशन मोड पे अगर बच्चा स्टडी कर रहा है ना तो उसका स्क्रीन टाइम बढ़ेगा ना ही घटेगा और मोबाइल का यूज अच्छे के लिए है इसको मालूम ही नहीं है, है ना बेटा हेलो यो, हेलो यो दोनों मोबाइल का यूज़ क्या है मोबाइल का यूज़ क्या है मोबाइल का क्या वो आप रहते हो क्या चलो वो आप रो क्या चल रही हो फायदा क्या है येस पण असा वापर करतो मोबाईल म्हणजे आता मी विचारलं तुम्हाला मोबाईल काय वापर काय तुम्ही मोबाईल काय ठेवता साठी हा कम्युनिकेशन मी कुठे घरच्यांना कळायला पाहिजे घरच्यांना आहे ना कम्युनिकेशन तर झालं पाहिजे ते को मालूम आहे घ्या नहीं है, बच्चों को एक मालूम है गेम खेलने का ही क्रांति लाने वाला है बच्चा हर एक तो बच्चे आने वाले समय में बोलेगा मोबाइल ये टीचर है वो हमें पढ़ाता है हमें टेस्टिंग करता है और इससे मार्क बढ़ता है इसलिए वो मोबाइल के साथ बच्चे का दोनों का कम होता है बहुत सारे घर में एक ही मोबाइल है ना टीवी के हाथ से लेने का बच्चों को देने का <laughs> <laughs> दोनों काम अच्छा हो जाए देखो और अभी स्क्रीन टाइम चेक करो और एक ही के एक महीना यूज करने के बाद चेक करो स्क्रीन टाइम घटा के आपके घर में बहुत अच्छी तरह से एजुकेशन आ रहा है तो ये आपको बताना होगा फिजिकल टीचर आ रही है बुक कैसे पढ़ा सकता है एक बुक है ना ये वर्क बुक कैसे पढ़ा सकता है फिजिकल टीचर उसे बोलने का ये बुक आपको रस्ते में मिला ना एक टीचर को भी पता नहीं चलता इसका क्या फायदा लेकिन इसके फीचर्स में बताने आ रहा हूं ये दस फीचर्स है इसके ये फीचर्स जान लो एक फिजिकल टीचर से दस गुना अच्छा है ऑनलाइन टीचर से सौ गुना अच्छा है और आपके बच्चों बने लिए एक फ्रेंड मां बाप का रोल अदा करता है और टीचर का रोल अदा करता है ये है ही जो टेक्नोलॉजी बोलो ऑनलाइन क्लासेस रिजल्ट बहुत कम आता है बोलेंगे ना लोग भाई जिस तो बंद होने को आया हो गया उसे बोलने का यस एकदम सही बोल रहा है तू हमारा भी यही सोच है एकदम सही लेकिन ऑनलाइन का रिजल्ट कम है ये इजूटेक भी जानता है इसलिए इजूटेक ने लाइव क्लासेस फ्री में रखा है yes, फ्री में फ्री में रखा है और जो फॉर्मूला बनाया है फिजिकल लर्निंग का इससे बच्चों का ग्रोथ होता है बोलो एग्री करो इंटरनेट डेटा खत्म होगा आज तक जितने इंजीटेक का बुक लिया है ऐसा हुआ क्या कभी बहुत कम डेटा लगता है और सेव करते भी रखता है वो एजी प्ले होता है बाद में उसके बाद तो बहुत ही आसान है सिर्फ ये डाउट मन से निकालो अब उतरू मार्केट में क्योंकि बहुत सारे प्रॉब्लम गेस्ट के नहीं होते खुद के ही होते मुझे सब क्लियर है मुझे सब मालूम है ऐसा गेस्ट क्वेश्चन पूछने वाला है और उसका आंसर भी मुझे मालूम है ये सोच के साथ निकलो तो आपको डर नहीं लगेगा कुछ भी नहीं लगेगा लेकिन मन में डाउट है और उसको साथ आप जा रहे मार्केट में तो क्या होगा है ना दुकान का शटर ओपन करने जा रहे हैं आज नारियल फोड़ना है और मन में डर है कस्टमर तो आएगा कि नहीं अरे इस एरिया में नहीं चल सकता दुकान अरे है ना इन्वेस्टमेंट कर रहा हूं बेकार होने वाला है चलेगा क्या पॉजिटिव सोच के साथ आगे बढ़ेंगे तो होगा तो एक पॉजिटिव सोच के साथ आगे बढ़ेंगे एक ऐसी पॉजिटिव सोच की मुझे लड़ना है और मुझे जीतना है त्यामुळे आज पासून रडायचं नाही लढायचं काय करायचं आज पासून लढायचं करडायचं तर खूप सारे टेक्निकल पॉइंट्स वैयकर सर येणार आहेत मी जाता जातो एकच मिनिटाची स्टोरी सांगेल, सांगेल की हरिश गिरमकर फीड वरती फिरला एकच काम करतो मी शोध प्लॅन शोध प्लॅन शोध प्लॅन डेमो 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 आणि म्हणून जिंकलो तुम्हाला ही जिंकण्याचा फॉर्म्युला आणि एकच सांगेल की डेमो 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 शोध प्लॅन शोध प्लॅन शोध प्लॅन गॅरंटीड आपण सक्सेस एक इतिहासाचा तास चालू असतो सिद्धी जोर महाराष्ट्रावरती आक्रमण केलेले आहे पन्हाळ्याला वेळा दिलेला आहे शिवाजी महाराज वेड्यामध्ये अडकलेले आहे वेडा होत चाललेला शिवाजी महाराजांना पकडणार मारणार तोच शिवा काशी मदतीला येतो दुसरला चकवा देऊन शिवाजी महाराज पन्हाळ्याचा वेडा तोडून विशाल गडाकडे पलायन करतात विशाल गडाकडे पलायन करत असताना परत शत्रू पाठलाग करायला लागले शिवाजी महाराजांचा तोच एक गणेश खिंडीच्या जवळ शिवाजी महाराजांना परत पकडणार तोच बाजी प्रभू उडवा आणि म्हणतात राजे तुम्ही पुढे व्हा रक्ताचा शेवटचा असे पर्यंत शत्रूला खिंड पार करून नाही देणार राजे किल्ल्यावर पोहचतात तीन तोफांचा आवाज देतात त्यावेळेस बाजी प्रभू शेवटचे घटका मोजत असतो आनंद आणि त्रास हा इतिहासाचा तास ता झाल्यानंतर म्हणले चला आता शिवाजी महाराज पन्हाळ गडाला कसे पोहोचले पन्नाव्यावरून विशाल गडाला कसे पोहोचले हा एक प्रश्न विचारला त्या वर्गामध्ये एक ढ विद्यार्थी असतो त्यांनी जो पेपर लिहिला ना त्या पद्धतीने मी इज्युटेक केला त्या विद्यार्थ्यांनी पेपर लिहायला सुरुवात केली दनादन फटाफट टीचरला वाटलं अरे वा मी खूप छान शिकवलं ढ विद्यार्थ्याला पण काय मला सर सप्लिमेंटरी पाहिजे सर म्हणले वर्गातली वर्ग आहे सप्लिमेंटरी कशाला म्हणलं पाहिजे टीचरला वाटलं अरे वा खूपच छान समजलंय परत उभं राहायला सप्लिमेंटरी पाहिजे दोन तीन सप्लिमेंटरी घेतल्या सर म्हणजे टेन्शन आलं अरे काहीतरी चुकलं वाटतं शेवटची बेल पडली पेपर वाळा करायचे तुम्हाला सप्लिमेंटरी पाहिजे सर म्हणले अजिबात भेटणार नाही सर पेपर तुम्हाला एक वाक्य लिहू द्या सर व्यवस्थित म्हणजे लिहिलं आणि पेपर गोळा केले टीचरने कुणाचा पेपर पाहिला असेल अगोदर हा ठेव त्यांनी ज्या पद्धतीने पेपर लिहिला होता ना त्या पद्धतीने मी केलं

झाले मी इकडच्या ऑफिसला गेलो डेमो बुक घेतलं आणि त्या दिवसापासून डेमो डेमो शोध प्लॅन शोध प्लॅन डेमो डेमो एकच काम केलं फक्त सोळा महिने एकच काम केलं मला सांगा तुम्हाला सगळ्यांना रॉयल्टी मिळायला पाहिजे नाही काय काम करावं लागेल एकट काम करायचं उद्यापासून तवड्यात तवडा तवड्यात तवडा तर सगळ्यांना राजकीय राजकारणपदी माझ्यासाठी शुभेच्छा थँक्यू